मैं डॉक्टर जेपी वर्मा, स्वामी जगतेश्वरानंद आप सभी का स्वागत करता हूं कल्पांत हीलिंग सेंटर एवं जगतेश्वर आनंद धाम में। यदि आप 21वीं सदी की चिकित्सा से जुड़कर बिना दवा और इंजेक्शन के स्वस्थ रहना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को दबाएं, जिससे आपको मेरे द्वारा दिए जाने वाले छोटे और रामबाण कारगर उपाय सबसे पहले जानने को मिलें। साथ ही उपाय पसंद आने पर और लाभ होने पर वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, साथ ही शेयर भी करें, जिससे सभी इन उपायों को अपनाकर स्वास्थ्य लाभ उठा सकें। हमारे यहाँ सभी प्रकार के जोड़ों का दर्द, संधिवात, रक्तवात, अर्थराइटिस, गठिया, सर्वाइकल, साइटिका, स्लिप डिस्क, कमर व घुटने का दर्द, मधुमेह, ब्लड प्रेशर, मोटापा, कब्ज, डिप्रेशन, तनाव, सिरदर्द, अनिद्रा, चक्कर आना, भय, चिंता, क्रोध, दुख, मानसिक अबोध, नकारात्मकता, घबराहट, बेचैनी आदि शारीरिक व मानसिक रोगों का उपचार, प्राकृतिक चिकित्सा, घरेलू चिकित्सा, एक्यूप्रेशर चिकित्सा, योग चिकित्सा, ध्यान चिकित्सा, प्राणायाम चिकित्सा, रेकी हीलिंग चिकित्सा, स्पिरिचुअल हीलिंग चिकित्सा, आहार चिकित्सा आदि अन्य अनेक वैकल्पिक चिकित्साओं के द्वारा बिना किसी केमिकल युक्त औषधि व इंजेक्शन के किया जाता है। यदि आप भी मुझसे परामर्श लेना चाहते हैं तो मेरे नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। आज मैं लाया हूं आपके लिए सूखी खांसी अर्थात कुत्ता खांसी का उपचार। जो खांसी जब एक बार उठ जाती है तो वह फिर बच्चा हो या बूढ़ा या जवान हालत ख़राब कर देती है और किसी भी दवाई से ये खांसी में आराम नहीं आता है। आप दवाइयाँ बदल बदल कर परेशान हो चुके होते हैं। तो ऐसी खांसी का एक सरल और घरेलू उपचार जिसको आप करके 1 या 2 दिन में ही इस खांसी को ठीक कर सकते हैं। उसके लिए आपको 4 चम्मच बेसन लेना है, 2 चम्मच घी लेना है और उसको अच्छी तरह से भून लेना है। भूनने के बाद उसमें 1 चम्मच चीनी और थोड़ा सा पानी मिलाकर हलवा बना लेना है और फिर जिसको खांसी है उसे गरम गरम ही खिला देना है। ज़्यादातर ये उपाय शाम को सोते समय करना है और हलवा खिलाने के बाद 2 घंटे तक पानी नहीं देना है। यदि खांसी ज़्यादा पुरानी है और ज़्यादा तीव्रता से उठ रही है तो दिन में 2 बार भी इस प्रयोग को कर सकते हैं, लेकिन मुख्य बात कि आपको 2 घंटे तक उसके बाद पानी नहीं पिलाना है। आप देखेंगे किसी प्रकार की सूखी खांसी क्यों ना हो, 1 दिन में या 2 दिन में ठीक हो जाती है और बहुत ज़्यादा पुरानी खांसी हुई तो 3 दिन में बिल्कुल ठीक हो जाएगी।